गाइस, तो वेलकम बैक टू माय चैनल गाइस। तो आज की इस वीडियो में मैं जिगली स्लाइम में ग्लिटर्स मिक्स करूँगी। तो मैंने अपनी जिगली स्लाइम पे ग्लिटर्स डालनी है और इसको मैं मिक्स करूँगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, जिससे आपको मेरी सारी नोटिफिकेशंस मिल जाएंगी। तो चलो अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। और अब मुझे ये भी देखना है कि स्लाइम इसमें स्लाइम ग्लिटर्स मिक्स भी होते हैं या फिर नहीं। तो चलो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मैंने अब इस पर ग्लिटर्स डाल दिए हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। तो अब हम इस ग्लिटर्स को मिक्स करेंगे स्लाइम में। सुंदर तो बहुत लग रहा है। पहले मैं इसको सारी जगह से कवर करूँगी। आपको इसमें ग्लिटर्स भी दिख रहे हैं। मेरे हैंड्स पे सारे ग्लिटर्स लग चुके हैं। ये बड़ा अजीब सा लग रहा है, ऐसा लग रहा है सैंड से खेल रही हूँ मैं, सैंड क्ले से। अब मुझे नहीं पता इस स्लाइम का क्या बनेगा, अचार बन जाए, जो भी बने हमें क्या। ये स्लाइम गाइस कुछ अब ऐसी दिख रही है मेरे मिक्स करने के बाद। अब मुझे इसको और मिक्स करना पड़ेगा जिससे ये थोड़ी सी अच्छी हो जाए। तो ऐसे तो ये थोड़ा सा मैरून कलर की हो गई है, क्योंकि मैंने इसमें ग्लिटर्स यूज़ करे हैं। ऐसे से खेलने में मज़ा भी आ रहा है। और अगर मैं आपको ये पास से दिखाऊं गाइस, कितनी सुंदर लग रही है ये स्लाइम। तो अब मैं ऐसे खेल रही हूँ गाइस। इससे खेलने में तो बहुत मज़ा आ रहा है और आप भी ट्राई कर सकते हो जिगली स्लाइम लेके। और अगर आपको ये जिगली स्लाइम लेनी है तो आप किसी भी स्टेशनरी शॉप या कहीं से भी आप ले सकते हो। और अगर आपको ये बनानी है ना, तो मैं आपको स्लाइम किट प्रेफर करूँगी। आप स्लाइम किट ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हो अमेज़ॉन से, और क्या कहते हैं वो बहुत अच्छी भी रहती है। अब ये बहुत अच्छा अब मुझे ये स्लाइम थोड़ी सी अच्छी लगने लग गई है। अब मैं आपको अपनी स्लाइम दिखाती हूँ। अब इसमें हम और क्या मिक्स करें। अभी फ़िलहाल तो मुझे कुछ पता नहीं हम इसमें और क्या मिक्स करेंगे। अभी ऐसे ही खेल रहते हैं स्लाइम से। मेरे हैंड्स और मेरा ये जगह सारी ग्लिटर से भर चुकी है। और गाइस, अगर आप चाहते हो कि मैं ये दोबारा करूं, नहीं, अगर गाइस आप चाहते हो कि मैं इसमें कुछ और भी इंग्रेडिएंट्स डालूं, तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके बताना। और शायद से मैंने आपको बोला था ना अपने पुरानी वीडियो में कि मैं आपके लिए ये स्लाइम वाली या क्राफ्ट वाली लाऊंगी। और उससे याद आया, मैंने आपको अपनी पुरानी वीडियो में थोड़ा सा गलत इन्फॉर्मेशन दे दी थी। मेरे चैनल का नाम चेतना गुप्ता है और मेरा नाम चार्वी गुप्ता है। और क्या कहते हैं गाइस, और वो मेरी फर्स्ट वीडियो नहीं, थर्ड वीडियो थी और अब ये मेरी 5th वीडियो है। तो फिर गाइस वहाँ पे मैंने आपको थोड़ी सी गलत इन्फॉर्मेशन दे दी थी, तो थोड़ा सा गलत हो गया था, तो प्लीज़ उसके लिए सॉरी। और गाइस, अब मुझे बहुत ही मज़ा आ रहा है स्लाइम्स खेलने में। लेकिन अब ये इससे खेला नहीं जा रहा है, ऐसा लग रहा है ढीली ढीली छूट रही है। इससे हम किसी को प्रैंक भी कर सकते हैं। तो किसी को प्रैंक करने में मुझे तो बहुत मज़ा आता है। अगर आपको भी किसी को प्रैंक करने में मज़ा आता है तो आप इस वीडियो को लाइक कर देना। और मैंने आपको बताया भी नहीं, मैं भूल गई गाइस कि आपने कितने लाइक्स तक पहुंचाना है। तो आप 10,000 लाइक्स तक ज़रूर पहुंचा देना।